प्यारी सी एक तरह से रो रही थी, तो मैंने गेट खोला, फिर मैंने इसके लिए रोटी तोड़ी और उसको दिया। ज़्यादा रोटी नहीं खाती, फिर ये सब मेरे साथ जा रहे थे लाइट वाली को ढूंढने, फिर वो तो मम्मी ने मैंने खाना खिला दिया। खाना वाना खिलाने के बाद पानी दे के लोगों को अच्छे से वापस भाग गए। तेज हवा चल रही है ठंडी। फिर उसके बाद मैंने भी आलू के पास बैठ के खाया, मिर्ची आलू के पराठा, जो कि बहुत टेस्टी बना था। आज वीडियो में बाय।